रेगिस्तान ढक दिए जाएंगे। समंदर के पानी से मछलियां साहिल पे गुफा बनाकर रहने लगेगी। तितलियां पेड़ों पर अपने घोंसले बना लेगी। सारे पंछी मिलकर एक नया शहर बसा लेंगे। नदियां पहाड़ों से नीचे आना बंद कर देगी जब इंसान सिर्फ चांद पर रहा करेंगे। मैं सूरज से एक घोड़ा मांग लूंगा और तुम्हें लेकर मंगल ग्रह पर चला जाऊंगा। सच बताऊं तो मंगल ग्रह बिल्कुल तुम्हारी तरह दिखता है, एकदम सुर्ख लाल। तुम कहती हो ना कि प्रेम में सब संभव है, तो मेरी बातों पर यकीन करो ना, क्योंकि मैं प्रेम में हूं।